सर मैं ज़हीरुद्दीन जनरेटर कंपनी से बात कर रहा हूँ। हमारी कंपनी का रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर 9821055088 है। आज ये देखिए हमारा किर्लोस्कर का ओपन जनरेटर सेट क्रेन से लोडिंग हो रहा है सर, वीआरएल ट्रांसपोर्ट की गाड़ी में। ये अकोला जा रहा है सर। जैसे कि आप देख सकते हैं ये क्रेन है सर और ये हमारा गोडाउन है सर। आपको भी अगर कोई भी जनरेटर सेट चाहिए तो ज़हीरुद्दीन जनरेटर कंपनी में कॉल करें। हमारे कंपनी का रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर 9821055088 है। थैंक यू सर।